तो हेलो दोस्तों, आज मैं बजीज पैरट को पदीना धरने वाला हूँ। तो जैसे ही मैं आज केज में आया, मैं बजीज को धरने वाला हूँ दोस्तों पदीना, और ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी देखेंगे क्या चल रही है केज में। तो एक नंबर मटकी में ये खाली है और दूसरी मटकी इधर हमने लगा रखी है, इसमें भी अंडे नहीं आए। अभी हमारी मेल फीमेल की ब्रीडिंग हो चुकी है। अब ये एग देने क्या ब्रीडिंग प्रोग्रेस रहेगी। अभी इन्होंने पेड़ लगा लिए है बंडे बच्चे। फिर मैं आ गया नीचले वाले केज में बजीज को देखने के लिए। मैंने इनको धर दिया पदीना, और पदीना धरने के बाद मैं दिखा देता हूँ ये चिक्स हमारी कितनी ज्यादा हेल्दी है। ये भी पूरे हो गए। अब ये भी ब्रीडिंग करेंगे, मैं आपको इनकी वीडियो बना के दिखाऊंगा।